मुझसे खौफजदा है, अल्लाह पे तवक्कल ही नहीं है। अल्लाह ताला ने तो कह दिया इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन फइज़ा अज़मता फतवक्कल अल्लाह, तो मेरे पे तवक्कल करो। रिस्क ही रिस्क है। रेसिपी ऑफ सक्सेस, कारोबार, मनी, पावर, रिस्पेक्ट, तीन चीजें हर नौजवान मुझ समेत उसकी नीड है, उसके ऊपर एम है, उसके ऊपर फोकस है। वो क्या है? पैसा हो, इज्जत हो, शोहरत हो। उसकी रेसिपी कुरान ने बता दी है, तकवा, तवक्कल, दैट्स इट। दो चीजें, जमानत भी दे दी, बुलंदियों पे हो गए।